Just Rubian, we are revising it today. The last day we have discussed some key points regarding unit number 11, which was organic chemistry. Now we are going to do about some key points. I'm going to discuss it again so that the remaining class join us meanwhile. Okay, so the first point is that organic compounds are made up of, uski definition hai, what are organic compounds? Organic compounds are made up of carbon, hydrogen and their okay, so I was telling about that organic compounds are made up of what? Then we have studied also studied that how many types of organic compounds are there and how we are going to discuss about that. Among them, the first one was alkanes, the second one was alkenes, and the third one was alkynes, right? So we have discussed these three types of compounds, and in the third point we are going to discuss now that organic compounds are molecular compounds having covalent bonding. इनके अंदर ionic bonding नहीं होती है, covalent bonding होती है, ठीक है? They form homologous series. इनकी एक पूरी homologous series होती है, जिसकी वजह से इनकी हम properties को define करते हैं. Like सबसे पहले methane है, तो जब 10 carbon atoms हो जाएंगे, then it is going to be decane. Then we have discussed different sources, among them animals, plants were the major sources by which we derive different hydrocarbons and natural gas, and we have discussed all these things in detail as well, that how much is the amount of carbon in all the three types that is derived from coal. The number one was peat, lignite, bituminous and anthracite. Okay, now there were two types of different distillation by which we do it. Number one was destructive distillation, and the other one was, we have studied about फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन. सो डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन जो है वो कोल जो है उसकी प्रोडक्शन के लिए यूज होती है, और पेट्रोलियम जो है दैट इज सेपरेटेड बाय फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, उसके डिफरेंट पार्ट्स को सेपरेट आउट किया जा सकता है. देन वी हैव स्टडीड अबाउट डिफरेंट काइंड ऑफ सिंथेसाइज के डिफरेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड सिंथिसाइज होते हैं लैब्स में एज वेल, और हमने उसके अलावा स्टडी किया था कि ऑलमोस्ट हर चीज में ऑर्गेनिक कंपाउंड प्रेजेंट है, आइदर इट्स you can say food, clothing, fuel, each and everything contains you can say hydrocarbons, organic compounds. ठीक है, then we have discussed कि alkyl radicals क्या होते हैं और उनको किस तरह represent किया जाता है, किस तरह से बनते हैं. then we have also discussed some characteristic properties of alkyl radicals, और फिर हमने at the end discuss किया था कि different functional groups होते हैं जो कि उस की केमिकल प्रॉपर्टी को शो करते हैं. लाइक अगर कार्बोनाइल ग्रुप है तो वो उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज ऑलमोस्ट सेम होंगी, इस तरह से हमने डिस्कस किया था. सो एल्सा यू हैव जॉइंड अस, बेसिकली आई वाज वेटिंग फॉर यू सो दैट वी कैन स्टार्ट आवर एक्सरसाइज. दिस वाज जस्ट अ रिवीजन, नाउ वी आर मूविंग ऑन आवर एक्सरसाइज. प्लीज ओपन योर पेजेस एंड पेज नंबर 76 यू कैन ऑल्सो सी ऑन द स्क्रीन आफ्टर अ फ्यू सेकेंड्स. It's over here. जी अच्छा, दानियाल अनम्यूट योर माइक इफ यू आर देयर. एल्सा कैन यू अनम्यूट योर माइक? यस मिस. ओके, सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट अवर एक्सरसाइज. Question number 1, the ability of carbon atoms to form chains is called. Number 1 is isomerism, number 2 is catenation. Kya answer hai iska, Elsa? Isomerism. No, read about it. First wala dobara se padhne. Elsa, read it again. Catenation. It's catenation. And what is isomerism then? Isomerism kya hai?
the arrangement of atoms in different ways. द अरेंजमेंट ऑफ एटम्स इन डिफरेंट वेज, बट जो एबिलिटी है कार्बन एटम की कि वो आगे डिफरेंट चेन्स बनाता है लाइक आइसोब्यूटेन और इस तरीके से, दैट इज नोन एज कैटिनेशन, राइट. नंबर टू, बिकॉज यू आर द ओनली वन इन द क्लास, आई एम नॉट कंसीडरिंग दानियाल इज ओवर हियर, तो आप ही मुझे आंसर्स देंगे. जिसका नहीं आएगा सिंपली से आई डोंट नो द आंसर, राइट. सो कमिंग टुवर्ड्स नंबर टू, कोल हैविंग 90% कार्बन कॉन्टेंट्स इज कॉल्ड, यानी जो हमने कोल की फोर डिफरेंट टाइप्स पढ़ी थी, अमंग देम 90% कार्बन, जो सबसे अच्छा कोल होता है दैट कंटेन्स 90% कार्बन कॉन्टेंट, उसको हम क्या बोलते हैं? एंथ्रासाइट. सो ऑप्शन सी इज द करेक्ट वन. नंबर थ्री, मेन कंपोनेंट ऑफ नेचुरल गैस इज, विच वन इज द मेन कंपोनेंट ऑफ नेचुरल गैस? जो हमें गैस की स्मेल भी आ रही होती है फ्रॉम आवर हाउसेज, दैट इज ऑफ मिथेन. मिथेन की ही वो बेसिकली स्मेल होती है जिसकी वजह से चूल्हे जल रहे होते हैं. नंबर फोर, द स्ट्रॉन्ग हीटिंग ऑफ कोल इन रिटॉर्ट्स इन द एब्सेंस ऑफ एयर इज कॉल्ड डैश फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, सब्लिमेशन, रोस्टिंग, डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन. व्हाट्स द आंसर? डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन. या इट्स डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन, बिकॉज फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन जो है वो एक फ्रैक्शनेटिंग कॉलम को यूज करके की जाती है, एंड दैट इज नॉट यूजिंग फॉर पर्पस ऑफ कोल. एंड सब्लिमेशन जो है, सब्लिमेशन एक दूसरा प्रोसेस है जिसमें हम फिल्टर जो चीजें हैं उनको, उनके रेजिड्यूज को दोबारा से हासिल कर सकते हैं. एंड रोस्टिंग ऑब्वियसली नॉट एट ऑल. आंसर इज डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन. जहन में रखना है कि कहाँ पर डिस्ट्रक्टिव आना है और कहाँ पर फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन आना है, क्योंकि जहाँ पर डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन आएगा वहां पर आपको फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन की भी डेफिनेटली दी जाएगी. ठीक है, जस्ट वेट अ मिनट. Okay, so number five is, which is black residue of what? Which is black residue of what? It's coke, coal, coal tar, coal gas. Also, which is black residue of what? Which is black residue of what? Find it out, Elsa. Go on the page jahan pe humne padha tha and find it out. Check it out once. Elsa, did you find it? No, miss. पीछे आज तंग कर रही है ना इमाम तुम्हें. अच्छा जी, पिच जो है बेसिकली इट इज द ब्लैक रेजिड्यू ऑफ कोल टार, इट्स नॉट ऑफ कोक. ठीक है, ऑप्शन बी इज करेक्ट. यू कैन ऑल्सो सी इट ऑन पेज नंबर, लेट मी टेल यू, पेज नंबर 63. यू कैन ओपन इट ओवर देयर. यू कैन सी द लास्ट टू लाइंस. Besides these valuable chemicals, the black residue of the coal tar is called pitch. ठीक है, ठीक है. नंबर सिक्स, नेचुरल गैस इज 85% मिथेन. It is used to make what? Yes, Elsa, it is used to make what? Natural gas is 85% methane. It is used to make carbon black. Option A is correct. ठीक है, ये सारी चीजें थोड़ी सी थियोरेटिकल थी, इसमें कोई कॉन्सेप्चुअल चीज नहीं है. यू हैव टू लर्न इट. पिछले वाला जो मैंने आपको पढ़ाया था, सारा का सारा ऑलमोस्ट थ्योरी थी. सो यू शुड बी वेरी केयरफुल रिगार्डिंग एमसीक्यूज.
जरा सा भी एमसीक्यू आपका गलत हो सकता है जरा सी बेहतियाती से. सो लर्न इट ट्वाइस ताकि आपको अच्छी तरह जहन में रहे. नंबर 7, विच वन ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट कंटेन स्टार्च. स्टार्च किसमें नहीं होती जी. एल्सा एनी आइडिया अबाउट दैट? यस जी जी. नंबर 7, विच वन ऑफ द फॉलोइंग, क्या कह रहे हो आपने, क्या आंसर दिया? मेज? नो नो, मेज इज वेरी रिच इन स्टार्च. क्या पोटैटोज में भी बहुत ज्यादा स्टार्च होती है, बार्ले में भी होती है, शुगर कैन गन्ना जिसमें नहीं होती. ठीक है. नाउ कमिंग टुवर्ड्स नंबर 8, सो द आंसर ऑफ 7 नंबर इज ए. नाउ नंबर 8, पेट्रोलियम इज रिफाइंड बाय व्हाट? पेट्रोलियम इज रिफाइंड बाय व्हाट? जी अलसा कहा काम क्यों नहीं कर रहे हम? पेट्रोलियम इज रिफाइंड बाय जी. क्या बोला अलसा आपने? ऑप्शन सी. नो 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 नो. पेट्रोलियम इज रिफाइंड बाय फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन. अलसा आई थिंक यू डिडंट लर्न इट. सो आई हैव व्हेन आई वाज टीचिंग यू अबाउट पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस एंड कोल तार, तो मैंने आपको बताया था कि इसमें पेट्रोलियम को जब हमने रिफाइन करना है ना, उसकी डिफरेंट के उसमें कौन कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, देन वी आर गोइंग टू यूज फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन के डिफरेंट फ्रैक्शन हमें उस कॉलम में आ जाती हैं, लाइक मेथेन है, हेक्सेन है, बेंजीन है, कौन सी वाली फ्रैक्शन प्रेजेंट है. सो वी यूज रिफाइंड. रिफाइंड मीन्स उसको फर्दर आगे प्योरीफाई किया जाता है. ठीक है. सो वी आर गोइंग टू यूज ऑलवेज फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन. हमने सिंपल डिस्टिलेशन तो पढ़ी नहीं. सिंपल डिस्टिलेशन बेसिकली जस्ट एक पर्पज है जिसमें आप डिस्टिल वाटर ऑब्टेन करते हो इन द लैब्स. सो ये पेट्रोलियम, कोल तार, इस तरह की चीजों में बिल्कुल भी यूज नहीं होगा. ठीक है. नाउ कमिंग टू वर्ड्स नंबर 9, इन लेबोरेटरी यूरिया वॉज प्रिपेयर्ड बाय who was the scientist who prepared the urea? Number A, Wohler. Okay. Now coming towards page number 77, I am just sharing with you. Page number 77, you can see on your screens. It's about general formula of alkyl radical is. Ji, Elsa, bataye. Elsa, do you know the answer? Option A. कैसे? ये पूछ रहे हैं आपसे general formula of alkyl radical. Alkyl radical का क्या formula है? No, it's think about it. CN 2N plus 2 तो alkane का है, ठीक है? ऐसे ही है? CN H2N plus 1. Yeah, it's 2N plus 1 because alkyl radical किस तरह से बनता है? ताहा सिट properly बिटे. Put your feet down. नीचे करने. Okay. Alkyl radical जो है वो किस तरीके से बनता है? Alkyl radical बनता है जो alkane है हमारी उसमें से हमने एक hydrogen को remove कर देना है. So the general formula of alkane is CnH2n plus 2. So if we remove one hydrogen, it is going to be alkyl radical formula. Clear? The option is C is correct one. Now coming towards 11-1, identify which one of the following compound is a ketone. हाँ जी बताएं. Ketone का क्या functional group है? Do you remember it? What is the functional group of ketone? COO. दोनों तरफ क्या आ सकता है? COO सेंटर में है, उसके दोनों साइड्स पे क्या आ सकता है? अल्काइल ग्रुप आ सकता है. मींस यू कैन से बोथ साइड्स कैन कंटेन अल्काइल ग्रुप. तो अब इसमें से आप देखें कि जो इन्होंने दिखा हुआ है उसमें से कौन सा होगा. नंबर 11 में से द फर्स्ट वन, लेट्स हैव अ लुक ऑन फर्स्ट वन. CH3CHOH. इसमें क्या है, ये कौन सा ग्रुप है? इसमें OH आ गया तो इट इज गोइंग टू बी अल्कोहल. नंबर बी CH3CO, इट इज गोइंग टू बी द कीटोन ग्रुप बिकॉज CO is the group, C double bond O. और एक तरफ CH3 लगा दें, दूसरी तरफ CH3 लगा दें, तो it is going to be the formula of acetone.
सो दिस इज द कीटोन. अगर हम सी वाला देखते हैं तो एनएच ग्रुप है, तो व्हाट इट इज, क्या होगा ये, जहां पे एनएच टू आ जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, एमाइन. ठीक है, एमाइन ग्रुप. एंड सिमिलरली जब आगे आ जाएगा सी एच सी एल जहाँ लगा हुआ है वो अल्काइल हैलाइड के साथ, हैलोजन के साथ उसकी हुई है. सी एल इज क्लोरीन एंड इट इज ए हैलोजन. ठीक है, नाउ वी आर गोइंग टू सर्कल ऑप्शन बी विच इज द फॉर्मूला ऑफ एसीटोन जो कि एक कीटोन है. नाउ 12, द फंक्शनल ग्रुप सी डबल ओ एच इज फाउंड इन व्हाट, वेरी इजी, कार्बोक्सिलिक. या इट्स कार्बोक्सिलिक एसिड. ठीक है, then we have number 13, which one of the following statement is not true about fossil fuels. Fossil fuels ke bare mein kaun si statement correct nahi hai. Number 1, they all contain carbon. Yes, obviously they are the rich source of carbon. B. Number 2, they are renewable. Yes, it's option B, they ye renewable jo hain wo nahi hote. This is correct, option B. Then option number 14, which one of the following is the hardest coal? सबसे ज्यादा hard coal कौन सा होता है? अब जिसमें सबसे ज्यादा carbon की concentration होगी ना, that is going to be the most hardest, पत्थर की तरह जो होगा. So which one is the option? Yeah, it's anthracite. And how much carbon it contains? It contains 90% carbon. 90%. Yeah. In which of the number 15, answer of 14 is D. Number 15, in which of the following groups oxygen is attached on both sides with carbon atoms? Oxygen जो है वो दोनों carbon atoms के साथ attach होती है, कौन सा group है? Ketone, ketone में क्या होता है? Ketone में carbonyl group होता है, C double bond O, oxygen दोनों तरफ attach नहीं है. ठीक है, ether, ether में oxygen दोनों तरफ attach है. O is the in the middle and both sides can attached by alkyl radical. ठीक है, so answer is ether. Coming towards 16, carbonization process is the conversion of what? हाँ जी बताएं क्या है carbonization, क्या है Elsa? Wood into coal. Yeah, it's wood into coal. शाबाश, option number C. हमने पीछे ये पढ़ा भी था, इसमें कोई समझने वाली बात नहीं है, it's just for theoretical purpose. Then coal gas is a mixture of what? Coal gas ki kin teen cheezon ka mixture hai? Option C. Yeah, it's option C. Carbon monoxide. Yes, it is carbon monoxide. You should be very careful regarding carbon dioxide and carbon monoxide. Mono means single. Oxide means oxygen. CO is the formula for that, carbon monoxide. Number 18, which one of the following is a synthetic fiber? Synthetic fiber कौन सा है? ये तो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं सारे कि दो तरह के फाइबर हैं, कौन सा वाला फाइबर सिंथेटिक है? कॉटन, नाइलॉन, वूल, सिल्क. वूल जी बताएं. नहीं, सिंथेटिक फाइबर मींस जो कि सिंथेसाइज किया जाता है लैब्स में. एक नेचुरल फाइबर होता है, एक सिंथेटिक फाइबर होता है. अब आप देखें कॉटन, कॉटन भी हम डिराइव करते हैं प्लांट्स के साथ. वूल जो है वो भी हम एक्सट्रैक्ट आउट करते हैं फ्रॉम डिफरेंट एनिमल सोर्सेज. सिल्क इज डेफिनेटली गोइंग टू बी प्रोड्यूस्ड बाय सिल्क वर्म. अब पीछे रह गया नायलोन. नायलोन को हम डिफरेंट तरह के धागों को मिला के देन वी प्रिपेयर द फाइबर विच इज नायलोन. सो नायलोन इज द आंसर सिंथेटिक फाइबर का. बाकी सारी जो है वो हम प्लांट्स या नेचुरल सोर्सेज से ऑब्टेन करते हैं. सो दे आर कमिंग अंडर द कैटेगरी ऑफ नेचुरल फाइबर्स. ठीक है, नंबर 19, विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ फॉसिल फ्यूल. कौन सा वाला फॉसिल फ्यूल नहीं है? कोल है, नेचुरल गैस भी है, पेट्रोलियम भी है, बायोगैस इज द आंसर. बायोगैस के बारे में हमने अभी नहीं पढ़ा, सो इट इज गोइंग टू बी अ फॉसिल फ्यूल, नॉट गोइंग टू बी अ फॉसिल फ्यूल. कमिंग टुवर्ड्स 20, विच वन ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट कंटेन प्रोटीन. इन में से किसके अंदर प्रोटीन नहीं होती? हाँ जी, एनी आइडिया अलसा? लेटस नहीं, ये नीचे ऑप्शन देखे ना नंबर 20. जी किस, क्या बोला आपने? नहीं नहीं, बोला क्या था पहले? पोटैटोज. यस, पोटैटोज आर रिच इन स्टार्च, दे डोंट हैव प्रोटीन्स. इसको खाने का कोई फायदा नहीं है, सिर्फ ओबेसिटी होती है और कुछ नहीं, बंदा मोटा होता है.
लेकिन जो पोटैटोज हैं ये अच्छे भी हैं इन अ सेंस कि जैसे छोटे बच्चों को या आपकी एज तक तो इट्स नॉट एन इशू, बट विद द पैसेज ऑफ टाइम कंज्यूम टू मच पोटैटो इज नॉट गुड. लाइक फ्राइज, बड़े लोग ज्यादा नहीं खाते हैं जस्ट बिकॉज के इसमें स्टार्च होती है. जिनको डायबिटीज है दे आर मोर प्रोन टू वर्ड डिजीज, उनको मना होते हैं आलू चावल इस तरह से चीजें. वैसे जो छोटे बच्चे हैं जैसे 1-3 क्लास के, उनको ज्यादा से ज्यादा पोटैटोज देने चाहिए किसी भी फॉर्म में, बिकॉज ये बहुत अच्छे मेमोरी को बूस्ट अप करते हैं, आपकी याददाश्त को अच्छा करते हैं. सो इट्स बेनिफिशियल, हर चीज बेनिफिशियल है बट इन सर्टेन अमाउंट. ठीक है, उसके अलावा एग्स में आपको पता व्हाइट पोर्शन है, प्रोटीन होता है. बीन्स और ये जो पल्सेस सारी दालें हैं दे आर वेरी रिच इन प्रोटीन. सो कमिंग टुवर्ड्स नेक्स्ट पेज 78, आई एम शेयरिंग विद यू. Switch it on. It's page number 78. Here it is. Number 21. Conversion of dead plants into coal by the action of bacteria and heat is called what? G. Kya kahenge isko? Very easy. Carbonization. Yes. Then number 22, which one of the following compound is an aldehyde? अब बताएं aldehyde कौन सा है इनमें से? Aldehyde का group क्या होता है? CH यानी CHOH. हाँ, तो इसमें से कौन सी? Option number what? Option number C. Yeah, it's option number C. CH3CHOH. It's acetaldehyde. ठीक है, देन फॉर्मूला ऑफ एसिटाल्डिहाइड वही CH3COOH को हमने नीचे स्ट्रक्चरल फॉर्मूला में लिखना है. हाउ विल वी राइट इट? 23 का देखें, बताएं. ऑप्शन सी इज करेक्ट. यस, ऑप्शन सी. नाउ कमिंग टुवर्ड्स शॉर्ट क्वेश्चंस, वी ऑलरेडी हैव डिस्कस्ड अबाउट शॉर्ट क्वेश्चंस. मैंने काफी इसमें से करवा भी दिए हैं आपको. अब अगर कोई इसमें इशू है यू कैन आस्क कि इसमें क्या लिखना है. आप देख सकते हो, यू कैन जस्ट टेक अ स्क्रीनशॉट ताकि आपको पता लग जाए कि यहाँ इसको मार्क कर लें कि कौन सा क्वेश्चन कब आया हुआ. लाइक यू कैन सी हाउ इज कोल फॉर्म्ड, इट्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. एंड व्हाट इज इंपॉर्टेंस ऑफ नेचुरल गैस, जस्टिफाई दैट ऑर्गेनिक कंपाउंड्स आर यूज्ड एज फूड. Then how are alkyl radicals formed? Explain with example. एक आध example साथ mention कर दीजिएगा. Methane की कर दें, किसी की भी कर दें. What is the difference between normal propyl and isopropyl radicals? Explain with structures. ये भी आपने बताने हैं structure बकायदा बना के normal propyl क्या है और isopropyl radical क्या है. ठीक है, और इन structures की बार बार practice करनी है. Then explain different radicals of butane. के butane के जो हैं वो different radicals क्या हैं. Then define functional group with an example. आप functional group की definition लिखेंगे, then you will write down about some few functional groups. case क्या functional group इसके साथ इस तरीके से बनता है, just give an example. it's quite important question. then what is an ester group? ester group वो है जिसमें center में O है और दोनों तरफ alkyl radical आ सकते हैं. and you have to write down the formula of ethyl acetate. क्या formula होगा इमान ethyl acetate का? Iman, sorry, Elsa, what is the formula of ethyl acetate? CH3 दोनों साइड पे तो आएगा, लेकिन इसका प्रॉपर फॉर्मूला क्या बनेगा? इथाइल एसिटेट. यू कैन सी इट ऑन पेज नंबर 69. गो ऑन पेज नंबर 69 एंड टेल मी. Iman, can you see it? Can you find out? Page number 69. Page 69. Yeah, last one, ethyl acetate. You can see it.
आपने आपने ईथर लिंकेज इसमें इंट्रोड्यूस कराना है, विच इज सी डबल बॉन्ड ओ ओ, और फिर आपने उसके बाद इथाइल एसीटेट का जो है फॉर्मूला बना देना है. समझ आ रही है? इथाइल मींस इथेन से निकला तो फॉर्मूला आएगा C2H5. मिल गया अलसा? यस. सो दिस वन इज द फॉर्मूला ऑफ इथाइल एसीटेट. नाउ अच्छा जी, फिर हम कहां थे? ओके, नंबर 10. Write down the dot and cross formula of propane and normal butane. You can also find it out from the structural formulas and where we have learned about the categorization of formulas. वहाँ से पढ़ सकते हैं. And then define structural formula. Draw the structural formula of normal butane and isobutane. वो ही के normal butane straight chain होगी और isobutane में हम उसको carbon के साथ further नीचे की तरफ एक और carbon लगा देंगे. Write classification of coal. And then you have to write down how we can classify coal into four further substances and what are they. Aur kitni kitni unme ratio hoti hai. Just one or two line answers. What are heterocyclic compounds? Give two examples. Just for remembrance, go on the classification and find it out from there. Why benzene and other homologous compounds of benzene are called aromatic compounds. Find out the answer. And your homework is that you have to write down these questions jinke aage mark hua hua hai ki ye important hain. You have to do it on your register. Only these questions, jaise question number 2 3 4 5 6 and 8 then 9 10 12 14. theek hai, ye wale questions aapne, you are supposed to do it on your registers. Now coming towards the last page which I am sharing with you, and then the chapter is ended, and next time inshallah we are going to start our new chapter. Okay, here it is. Extensive questions. The first one is, how is coal formed? What are different types of coal? It is an extensive. Extensive question. So you sorry. So you must know the answer. कि आपने इसको किस तरह से अटेम्प्ट करना है. ठीक है, एक्सटेंसिव क्वेश्चन में ऑलमोस्ट आप सारे का सारा पहले ही काफी कुछ लिख चुके हैं रजिस्टर में. सो वी आर नॉट गोइंग टू राइट एनी एक्सटेंसिव क्वेश्चन. सिर्फ वो वाले शॉर्ट आंसर्स लिखे हैं जो इम्पोर्टेंट है. ठीक है, आपकी बाकी क्लास प्रेजेंट ही नहीं है, वरना मैं उनको बताऊं कि जिसका जो दिन किया है उसने काम किया हुआ है, जहां मर्जी से उठा के काम शुरू किया हुआ है. सिर्फ एल्सा का और फातिमा का ठीक था, और बाकी ने तो भेजा ही नहीं हुआ काम. आई डोंट नो व्हाट 10th क्लास इज डूइंग और क्या करना चाह रहे हैं बच्चे. देन राइट डाउन द कंपोजिशन एंड यूजेस ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ कोल. देन यू आर ओके, राइट डाउन द कंपोजिशन एंड यूजेस ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ कोल. देन डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन है. अच्छा, उसके बाद आप देखें क्वेश्चन नंबर 10. ये सारे का सारे आप इजीली कर सकते हो. देन क्वेश्चन नंबर 10 अगर आप देखें एंड सर्कल का, ये आपने अपने रजिस्टर पे करना है. ठीक है, यू नीड टू मेक द स्ट्रक्चर्स. And then with the marker or pen, you have to highlight the functional group. And circle the functional groups in the following compounds. Also give the names of the functional groups. So number one, CH3COCH3. What is the functional group over here? Yes, Elsa, can you please tell me the answer? Number one structure. C double O. और ये कौन सा है? Ketone. Yeah, it's ketone. You have to just make a circle over there and write down it's ketone. Number 2, CH3COOH. Kya hoga isme? C double O. Haan ji, COOH. Kyunki H uske sath lagmi rahega aur dusre wale pe aap alkyl radical ko place kar sakte hain. That is COOH, and it is which one it is? It's aldehyde. Aldehyde. Yes, you have to write down aldehyde. Then number 3, what is the functional group over here? Find it out. Kya hoga? C double O H. You will make a circle over there. Usko karoge, group ka name hoga carboxylic group. C double O H. Yeah. Number four mein kya hoga bete? C double O H, and it is aldehyde. ठीक है. Number 5, H two C double bond CH CH three double bond unsaturation.
कौन सा होगा एल्सा? डबल बोले तो एल्कीन्स होंगे या एल्काइन एंड एल्कीन. डबल बॉन्ड आ रहा है ना, देखें सी एच टू सी एच डबल बॉन्ड सी एच, तो इट इज एल्कीन. ठीक है, आप सर्कल करोगे एच टू सी डबल बॉन्ड सी एच को और इट इज एल्कीन, क्योंकि यहाँ पर डबल बॉन्ड आ गया. अगर ट्रिपल बॉन्ड होता और फिर होता सी एच ट्रिपल बॉन्ड सी एच, दैट इज वाज गोइंग टू बी अल्काइन. ठीक है, अल्काइल रेडिकल कोई भी फंक्शनल ग्रुप नहीं है बेटे. अभी आपने कहा ना अल्काइल रेडिकल होगा, सो अल्काइल रेडिकल इज नॉट अ फंक्शनल ग्रुप. अल्कीन अल्काइन अल्केन अल्केन्स को एज सच हम डायरेक्ट कोई आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, दैट वाइज उससे अल्काइल रेडिकल बने हुए. नाउ फोर लास्ट वन सिक्स वन आइडेंटिफाई करने, इसमें से कौन सा है? विच वन इज द फंक्शनल ग्रुप एल्सा? एल्सा आर यू देयर? यस मिस जी. इसमें मैं बता देती हूँ, एस ये देखें सी एच थ्री सी डबल ओ ओ ईस्टर इज द बॉन्ड, जिसमें सी एच थ्री को छोड़ दें, रिमेनिंग वाले को आप सर्कल आउट कर लेंगे, दैट इज गोइंग टू बी द फंक्शनल ग्रुप और इसको हम बोलेंगे एस्टर. ठीक है, ठीक हो गया अलसा? अच्छा जी, मुझे जो पर्सनली आइडिया हो रहा है थोड़ा सा वो ये है कि अभी आपने इस चैप्टर को सही से तैयार नहीं किया. You need little bit revision about that, that what are the functional groups, इनको बार बार practice करें, लिखें and then you will be able to learn it. ठीक है, तो इसको दोबारा से go through करें and if you have any question you can ask me before class, जो हमारी अब होगी I think it's on Tuesday. अब Tuesday को ही होगी मेरा ख्याल है. Yes. तो से पहले अगर आपने कुछ पूछना होगा यू आर मोर वेलकम, लेकिन उससे पहले अपना काम कंप्लीट कर लें. ये एक्सटेंसिव क्वेश्चन है, जो ग्रुप्स वाला है ये आपने करना है, और जो पीछे शॉर्ट आंसर्स क्वेश्चन है उसमें जो जस्ट इंपॉर्टेंट है यू आर सपोज टू डू दैट. सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी बिकॉज आवर क्लास इज गोइंग टू बी फिनिश्ड आफ्टर फ्यू मिनट्स. एनी क्वेश्चन एल्सा? अब बाकी बच्चे आते ही नहीं तो मैं क्या कर सकती हूँ, मैंने आपसे ही सवाल करने हैं. इट डजंट लुक गुड कि एक ही टीचर को एक ही बंदे को बच्चा बस टीचर पढ़ा रही है. रियली इट्स वेरी बैड के बच्चे क्लास नहीं लेते. ताहा यू कैन गो ऑन, गो देयर, पिक अप योर ज्योमेट्री एंड गो देयर. अलसा कितनी है आपकी क्लास स्ट्रेंथ कितनी है भला? 11 है शायद. 11? ओह माय गॉड, ओनली. तो इसमें केमिस्ट्री में कितने बच्चे हैं? जनरल साइंस की हैं गर्ल्स? जनरल साइंस की तीन गर्ल्स हैं. 7 8 8 स्टूडेंट्स तो फिर भी हैं, बट आई नेवर सी दैट अटेंडेंस ऑफ क्लास 10 फ्रॉम मार्च. मार्च से ही ऐसे चलता आ रहा है. Who is your class teacher, Miss Selma? पता ही नहीं है हमें तो. नहीं, last year कौन था? Last year 9th में Miss Dina थी class teacher. हाँ, अब मैं सलमा हूँ शायद. ठीक है. तो बाकी क्लासेस में भी नहीं आ रहे बच्चे उर्दू में, इंग्लिश में? नहीं, इंग्लिश में भी सिर्फ मैं होती हूँ और मैथ्स में. और वो जो न्यू स्टूडेंट आए थे वो भी नहीं है, बॉयज भी नहीं आ रहे ना, वो दोनों हबीबुल्ला और हारून. हबीबुल्ला सिर्फ मैथ्स की क्लास में आता है शायद, और हारून तो हर क्लास में होता है, बस प्रिटेंड कर रहा होता है कि वो क्लास में क्लास में कोई नहीं आता. अरीना कभी कभी आ जाती है, कभी कभी नहीं आती. नहीं, अरीना काफी अच्छा हो गया, आई नेवर सीन है, वो नहीं आती है. मेरा तो यही हाल है. मैंने तो कहा था उसे कि लिया करो. Because Arina ने I think only hardly कोई थोड़ी बहुत ही classes attend की हैं, ज़्यादा तो नहीं की हैं. Mariha ने तो एक ही नहीं की class. Why? Mariha is a good student I think.
पता नहीं माइट बी नेट इश्यूज एंड थिंग्स लाइक दैट ग्रुप में मैसेज किया था कि उसके बाबा रात को आते हैं तो इसलिए रात को कोई बात कर रही हूं ना नेट की अवेलेबिलिटी नहीं होती है इसलिए चलें होपफुली इंशाल्लाह स्कूल्स आर गोइंग टू बी ओपन सो लेट्स सी व्हाट हैपेंस तो कह रहे हैं कि सिलेबस भी रिड्यूस कर देंगे बेटे ये सारी मुझे फेक न्यूज लगती है इट्स नॉट पॉसिबल एट लीस्ट फॉर 9 10th क्लास मुझे नहीं लगता ऐसा हो सकता है मुझे लगता है आई डोंट थिंक सो अगर करेंगे भी तो चलें पता लग ही जाएगा बट उस इस उम्मीद पे बच्चे बैठे रहे कि अभी किसी को भी नहीं पता कि क्या रिड्यूस करेंगे हमें नहीं पता कौन सा चैप्टर डालेंगे कौन सा नहीं ऐड अप करेंगे 40 to 50%